First question we are having is, if p of x is equal to x to the power 4 minus 2x cube, plus 3x square minus 3x minus p, then divided by x minus 1, the remainder is 6. जब आप x minus 1 6 को divide करते हैं, you get the remainder as 6. The remainder is 6. Then find the value of a plus b. So we have to find out the value of a plus b if we divide x cube, x to the power 4 minus 2x cube plus 3x square minus ax minus b by x minus 1. So any of you can tell how to do. Simple concept. We are given the remainder as 6 when it is divided by x minus 1. So hum kya karenge, x minus 1 equal to g of x को हमने equal to 0 यहाँ से हमारे पास x की वैल्यू आ गई 1. अब क्योंकि इसको डिवाइड करने में रिमाइंडर आपको 6 मिल रहा है, सो यू विल यूज द रिमाइंडर थ्योरम. तो जब आप रिमाइंडर थ्योरम यूज करोगे, व्हाट यू विल गेट, यू विल गेट हियर सो x equal to 1. तो यहाँ पे आपके पास x equal to 1 आ गया. सो यूजिंग रिमाइंडर थ्योरम, when we will divide the given p of x by x minus 1, the remainder we are given as 6. So remainder, using this remainder theorem, p of 1 to here, that is equal to 6. This when divided by x minus 1, remainder is 6. So jab aap remainder theorem use karte ho, according to that, whatever value jo hai hamara p of 1 ki aayegi, that is equal to the remainder. So humne kya kiya, p of 1 equal to 6 put kar diya. So p of 1 that is equal to yahan pe jahan jahan x hai aap 1 put karte hain. This is equal to 6. So simplify karenge, 1 minus 2 plus 3 minus 3 minus 3 is equal to 6. So this is 3 minus 2, 1 plus 1, 2 minus, यहाँ से मैंने नेगेटिव साइन कॉमन ले लिया. अब माइनस ए प्लस बी जो है वो इधर रह जाएगा आपका, टू को आप दूसरी साइड ले जाएंगे. सिक्स माइनस टू इक्वल टू 4. सो वी विल बी हैविंग ए प्लस बी माइनस ऑफ ए प्लस बी इक्वल टू 4. अब हमें ए प्लस बी की वैल्यू निकालनी है, तो ए प्लस बी इज माइनस 4. अभी सिंपली रिमाइंडर थ्योरम यूज की और x को 1 पुट किया, और क्योंकि हमें रिमाइंडर इक्वल टू 1 था, तो हमने उसको इक्वल टू 6 किया, एंड देन वी हैव गॉट द आंसर. सो दिस वाज योर फर्स्ट क्वेश्चन फॉर टुडे. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन. The next question we are having is, if p and q are remainders, when the polynomial x cube plus 2x square minus 5ax minus 7 and x cube plus ax square minus 12x plus 6 are divided by x plus 1 and x minus 2 respectively, and if 2p plus q is equal to 6, find the value of a. A ki value jo hai wo hume find out karni hai. Do hume jo hai divisors given hai, do hume polynomials given hai. और वी आर गिवन इन पॉलीनोमियल्स को जब हम डिवाइड करते हैं, तो वी गेट द रिमाइंडर्स पी एंड क्यू. और उसके बाद पी और क्यू का हमें रिलेशन गिवन है, तो रिलेशन में आप वैल्यू पुट करेंगे, दैट विल बिकम द एक्सप्रेशन इन टर्म्स ऑफ ए, और ए की भी आपको वैल्यू निकालनी है. सो राइट ऑन योर सेकंड फर्स्ट ऑफ ऑल.
If P and Q are remainders, if P and Q are remainders, then P of X is divided by P of X equal to X cube plus 2X squared minus 5AX minus 7 and P of X not for this school, we get capital P of X equal to the small P of X and Q of X is equal to X cube plus AX squared minus 12X plus 6 R divided by X plus 1 and X minus 2 respectively. And if 2P plus Q is equal to 6, 2P plus Q is equal to 6, find the value of A. So we have to find the value of हमें गिवन है p of x एक पॉलीनोमियल है x cube plus 2x square minus 5ax minus 7 and second पॉलीनोमियल q of x हमें गिवन है x cube plus ax square minus 12ax plus 6 और इनको आप डिवाइड कर रहे हो x plus 1 and x minus 2 respectively आपको क्योंकि गिवन है यहाँ पे ध्यान रखना है कि फर्स्ट वाले पॉलीनोमियल को डिवाइड कर रहे हैं जो सेकंड वाला है वो सेकंड वाले पॉलीनोमियल को डिवाइड कर रहे हैं तो यहाँ पे रिमाइंडर्स आपको क्या मिल रहे हैं p एंड q यानी कि फर्स्ट वाला जो आपका ये डिवाइजर है इसको इक्वल टू जीरो पुट करेंगे x इक्वल टू माइनस वन आएगा यानी कि p ऑफ माइनस वन की वैल्यू क्या है आपको p गिवन है x माइनस टू को इक्वल टू जीरो पुट करोगे x इक्वल टू टू आएगा इट मीन्स q ऑफ टू की वैल्यू आपको q गिवन है उसके बाद p और q का रिलेशन हमें गिवन है 6 तो p और q की वैल्यूज आप यहाँ पे पुट करेंगे एंड यू विल गेट योर answer. So put x plus 1 equal to 0 and x minus 2 equal to 0. So yahan se hamare paas aa gaya x equal to minus 1 and x is equal to 2. Yani ki p of minus 1. First wala is linked with first wala. Yahan pe bhi it is linked with the first one. So p of minus 1 it means that is given to small p. And q of 2 is equal to small q. So, ये p की वैल्यू आ जाएगी ये q की वैल्यू आ जाएगी p और q की वैल्यू आप इस एक्सप्रेशन में पुट करेंगे एंड यू विल गेट द वैल्यू ऑफ a. तो p ऑफ माइनस वन आप सबसे पहले निकालेंगे दिस इंप्लाइज माइनस वन q प्लस टू इंटू वन स्क्वायर माइनस फाइव a इंटू वन माइनस वन दिस इज माइनस वन and minus 7 this is equal to 3 so this implies that minus 1 this will become plus 2 this will become plus 5 a minus 7 equal to 3 so this is minus 1 plus 2 plus 1 minus 7 minus 6 so this is 5 minus 6 is equal to 3 तो यहाँ से हमारे पास p की वैल्यू आ गई 5a minus 6 अब जब आप x minus 2 से q of x को divide कर रहे हो तो q is the remainder so here we will be having इसके बाद हम बताएंगे q of 2 is equal q of 2 यानी कि जहाँ जहाँ आपके पास x है there you put 2 so this is 2 q plus 8 into 2 square minus 12 into 2 plus 6. This is equal to small q so 8 plus 4 8 minus 24 plus 6 is equal to 2 यहाँ से 8 plus 6 14 minus 24 that is minus 10 4 a minus 10 is equal to q so this is the value of q now you are having the two equations this is your first equation and this one is your From here we will get the value of P. From here we will get the value of Q. This value of P and Q we are to put in this and find the value of A. So using 1 and 2, using
1 and 2 in equation in 2p plus q equal to 6. So p hai hamare paas 5a minus 6, q is 3 minus 10, and this is equal to 6. Now simplify this and get your answer. So a simplify the thing. 9a is equal to 16 plus 6. Calculations ek baar check karo. So one we are having. This is 2p. Yahan pe 2 se multiply. So this is 10a plus 4a. Minus 12 minus 22 plus 28. So simplify this, we will get the value of a as 2. A ki value hamare paas 2 aa jayegi, and that will be our answer. If any doubt is there in this question, then you can ask the doubt. Jahan pe hum ne the remainder ki value put the value, expression given and equate that equal to the remainder. और टू गिवन है तो जो आपने यहाँ डिवाइजर था उससे हमें फर्स्ट वाली जो डिवाइजर था एक्स की वैल्यू मिली हमें माइनस वन, जो हमारा सेकंड वाला डिवाइजर था उससे हमें एक्स की वैल्यू मिली टू. सो वी हैव पुट पी ऑफ माइनस वन इक्वल टू पी एंड क्यू ऑफ टू इज इक्वल टू क्यू. उसके बाद इनकी वैल्यूज हमने निकाल ली पी और क्यू की. देन इसको हमने टू पी प्लस क्यू में पुट करना था, तो ट्वाइस ऑफ पी प्लस क्यू इक्वल टू 6 हमने पुट किया. सिंप्लीफाई करके मैंने बीच में एक स्टेप स्किप कर दिया है दैट यू आर टू डू. तो 14a इज इक्वल टू 28 एंड a इज इक्वल टू 2. तो इस तरह से जो आपके क्वेश्चंस आते हैं कि जिसमें हमें अननोन जो है वो वैल्यू फाइंड आउट करनी है और डिवीजन गिवन है, तो सिंपली वी आर टू यूज द रिमाइंडर थ्योरम. तो विद दिस आर जो ये रिमाइंडर वाला था थ्योरम हमारा वो कंसेप्ट आई एम स्टॉपिंग. And moving on to the next, we are having the factorization of polynomials. Factor theorem hai, factorization by splitting the middle term hai. So ye hum use karenge. So here we are having the first question. If same jo hai aapka is tarike se aa jata hai. Abhi tak hum kya kar rahe the? Divided by. So divided by mein hum kya kar rahe the? Remainder theorem laga rahe the. Ab agar hume jo hai given hai ki this is a factor of, that is मतलब उसमें भी आप क्या करते हो, फैक्टर थ्योरम लगाते हो. एक तरह से जो कंसेप्ट है वो सेम है. लाइक इफ आई एम गिवन कि x प्लस टू, यहाँ पे अगर मुझे इस फॉर्म में गिवन होता कि x प्लस वन इज अ फैक्टर ऑफ दिस, देन ऑल्सो आई वुड हैव गॉन फॉर द सेम कंसेप्ट कि उसमें जो है अगर वो उसका फैक्टर है तो उसके अकॉर्डिंगली वैल्यू पुट करने पे आपको रिमाइंडर वो सेम मिलेगा ही मिलेगा. तो कंसेप्ट जो है वो सेम है कि अगर मुझे गिवन है कि x प्लस ए इज अ फैक्टर ऑफ गिवन पॉलिनोमियल या x प्लस ए इज अ फैक्टर ऑफ p ऑफ x, तो सेम वे में p ऑफ माइनस ए जो है वो आपका इक्वल टू जीरो होगा. यानी कि आपने x प्लस ए को इक्वल टू जीरो पुट किया, वहां से x की जो वैल्यू आएगी p ऑफ दैट वैल्यू विल बी इक्वल टू जीरो, क्योंकि वो आपको उसका एक फैक्टर गिवन है. तो हम इन अदर वर्ड्स ये भी कह सकते हैं कि अगर हमें एक पॉलिनोमियल का कोई फैक्टर गिवन है तो उस पॉलिनोमियल के फैक्टर को इक्वल टू जीरो पुट करने पे जो आपकी एक्स की वैल्यू आ रही है, पी ऑफ दैट वैल्यू विल ऑलवेज बी इक्वल टू जीरो. फैक्टर है उसका मीन्स उसको पूरा पूरा डिवाइड कर रहा है, तो रिमाइंडर विल बी जीरो. सो द फर्स्ट वी आर हैविंग, इफ एक्स प्लस टू ए इज अ फैक्टर ऑफ x plus 2a is a factor of, now the expression is x to the power 5 minus 4a square x cube plus 2x plus 2a plus 3. x to the power 5 minus 4a square x cube plus 2x plus 2a plus 3, then find a. तो सेम वे में हमने करना है. तो इसको मैंने p ऑफ x मान लेना है. सो यहाँ हम लिखेंगे इफ x प्लस टू ए इज अ फैक्टर ऑफ
पी ऑफ एक्स देन जो भी डिवाइजर है सेम वे में उसको इक्वल टू जीरो पुट करके एक्स की वैल्यू निकालो एंड पी ऑफ दैट वैल्यू विल बी इक्वल टू जीरो. सो पी ऑफ माइनस टू ए इज इक्वल टू जीरो. नाउ सिंपली यू आर टू फाइंड आउट दिस, यू आर टू पुट दिस पी ऑफ माइनस टू ए इक्वल टू जीरो एंड देन यू विल गेट द वैल्यू ऑफ ए. सो पी ऑफ एक्स वी आर हैविंग दिस, तो यहाँ पे हम पी ऑफ माइनस टू ए पुट करेंगे. So this implies that minus 2a raised to power 5. Now wherever you are having the x in the polynomial, replace that by minus 2a. So this is minus 4a square into minus 2a cube plus 2 into minus 2a plus 2a plus 3. Now this is equal to 0. So this is minus 2 raised to power 5, that is minus 32 a to the power 5, then minus 2 cube is minus 8, minus 8 into minus 4 is plus 32, a cube into a square is a to the power 5, minus 4a plus 2a plus 3 equal to 0, plus 32 minus 32 will get cancelled, so we will be having minus 2a plus 3 equal to 0, minus 2a is equal to minus 3, a is equal to 3 by 2. So for a equal to 3 by 2, this x plus 2a is a factor of p of x. So this is your question. So if any doubt is there up to this question from the first three questions that we have done today, I'm giving you the option to unmute. You can unmute yourself and ask your doubt. Okay, thank you, Ria. So if anyone else is having any doubt, you can unmute yourself and ask your doubt. Otherwise, okay, thanks. So moving on to the next question. So you can see ki abhi tak hum jitna bhi karte aa rahe hain, same concept jo hai wo hamara use ho raha hai. To ispe based aapke ek ya do questions aa sakte hain. So the next, if both x minus 2 and x minus 1, if both x minus 2 and x minus half are factors of px square plus 5x plus r, show that p is equal to r. अब हमें क्या गिवन है कि x minus 2 भी इसका एक फैक्टर है और x minus half भी इसका एक फैक्टर है. तो अब क्योंकि ये दोनों इसके फैक्टर्स हैं, तो इट मीन्स x minus 2 equal to 0, यानी कि x is equal to 2, यानी कि x equal to 2 यहाँ पे पुट करने पे वी विल गेट द रिमाइंडर एज 0. x माइनस 1 बाई 2 इसका फैक्टर है, तो इट मीन्स x इज इक्वल टू 1 बाई 2 इसमें पुट करने पे वी विल गेट दैट एक्सप्रेशन इक्वल टू 0. तो अगेन आई एम जस्ट, इसको मैं r ऑफ x में, r भी है तो t ऑफ x ले लेते हैं. कुछ भी ले सकते हो आप अपनी मर्जी से, बस p r जैसे स्मॉल है तो स्मॉल नहीं लेने, यू कैन टेक द कैपिटल वंस आल्सो. सो सिंस x माइनस 2 इज अ फैक्टर ऑफ t of x, therefore t of 2 is equal to 0. x minus 2 को equal to 0 put करके 2 आया, तो t of 2 equal to 0. Also t of half is equal to 0. Same way में, क्योंकि x minus half इसका एक factor है, तो t of half भी आपका जीरो आएगा. अब इनको पुट कर दो इक्वल टू जीरो, टी ऑफ टू को, तो टी ऑफ टू यानी कि जहां जहां टू है, एक्स है, उसको टू से रिप्लेस करोगे. सो पी इंटू टू स्क्वायर, फाइव इंटू टू प्लस आर. सो वी आर हैविंग, दिस इज इक्वल टू जीरो. सो वी आर हैविंग फोर पी प्लस टेन प्लस आर इज इक्वल टू जीरो, और यू कैन से फोर पी प्लस आर is equal to minus 10. So ye mere paas first equation aa gayi. Now I have to go for putting this t
x equal to half, that is t of half I have to find out. So t of half is equal to p into half square plus 5 into half plus r. This is equal to 0. So this implies that 1 by 4 p plus 5 by 2 plus r is equal to 0. So what we are to do next? We are to simplify this. So 4 आपका LCM आ जाएगा यहाँ पे. So this will be p plus 5 2s are 10 plus 4r equal to 0, or we can say p plus 4r is equal to minus 10. Now this is equation 1 and that is your equation 2. अब देखो हमें यहाँ पे क्या गिवन है. एक इक्वेशन आ गई मेरी कि 4p plus r minus 10 के इक्वल है. दूसरी इक्वेशन आ गई p plus 4r equal to minus 10 के इक्वल है. तो इनकी जो राइट हैंड साइड्स हैं वो हमारे पास क्या है, सेम है. तो इफ द राइट हैंड साइड्स ऑफ टू इक्वेशंस आर सेम, इट मींस देयर लेफ्ट हैंड साइड्स आर आल्सो सेम. और इन अदर वर्ड्स व्हाट वी कैन से कि ये वाला माइनस 10 जो है दैट आई विल रिप्लेस विद दिस वैल्यू. तो इक्वेशन 1 एंड 2 से व्हाट आई विल गेट फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2, इनको हम इक्वेट कर देंगे क्योंकि राइट हैंड सिमिलर सेम है तो द लेफ्ट हैंड साइड्स विल आल्सो बी सेम. सो 4p plus r इज इक्वल टू p plus 4r. p वाली टर्म्स हम एक साइड ले जाएंगे, r वाली टर्म्स ऑन द अदर साइड. सो 3p इज इक्वल टू 3r, और वी कैन से दैट p इज इक्वल टू r. सो वी वर टू शो दैट p इज इक्वल टू r, तो हमने सिंपली क्योंकि हमें जो है वो फैक्टर्स गिवन थे, फैक्टर्स को इक्वल टू जीरो पुट किया, क्योंकि अगर कोई एक्सप्रेशन किसी दूसरे पॉलिनोमियल का फैक्टर है देन द रिमाइंडर विल बी जीरो. तो हमने रिमाइंडर्स जीरो पुट करके वी हैव गॉट टू इक्वेशंस, उनको सिंपलीफाई किया एंड वी हैव प्रूव्ड दैट पी इज इक्वल टू आर. नाउ द नेक्स्ट वी आर हैविंग विदाउट एक्चुअल डिविजन. सेम रिमाइंडर में भी हमने इस तरह से किया था, तो इन द फैक्टर थ्योरम ऑल्सो सेम वी आर हैविंग. तो वर्डिंग में चाहे डिविजिबल बाय लिखा आ रहा है, चाहे इज अ फैक्टर ऑफ लिखा आ रहा है, आपका जो मेथड है दैट विल बी सेम. नाउ इन द नेक्स्ट वी आर हैविंग इफ एक्स स्क्वायर माइनस वन इज अ फैक्टर ऑफ पी ऑफ एक्स. Is a factor of p of x equal to ax to the power 4 plus bx cube plus cx square plus dx plus e, then show that a plus c is equal to b plus d and both are equal to 0. अब यहाँ पे आपने ये ध्यान देना है कि हमें ये क्या गिवन है, x square minus 1. तो x square minus 1 जो है आपका, that you can write down as, आप इसके factors बना सकते हो, x square minus 1 square, that is x minus 1 into x plus 1. So now I am having these two factors, x minus 1 and x plus 1 for this polynomial p of x. And again, if these are the factors, so p of 1 will be equal to 0. And from here, p of minus 1 will be equal to 0. So yahan pe ye sara bishak side pe dikha do. Put x minus 1 equal to 0, so x is equal to 1. Put x plus 1 equal to 0, so x is equal to minus 1. So here we will write down. Since x square minus 1 is a factor of p of x, therefore, अब दो values आएंगे हमारे पास, x is equal to 1 and x is equal to minus 1. So p of 1 is equal to 0 and p of minus 1 is equal to 0. अब इनको equal to 0 put करके, again जैसे हमने previous question में simplify किया था, in the same way, we will do. So this you are to complete yourself. Do, again, two expressions aapke paas ban jayenge. Ek baar aap unko add kar lena aur ek baar aap unko subtract kar lena. X ko jab aap 1 put karoge
ऑल दीज विल बी पॉजिटिव, ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी प्लस ई. जब आप x को माइनस वन पुट करोगे तो दिस टर्म विल बी नेगेटिव एंड दिस टर्म विल बी नेगेटिव. b और d आपके कैंसिल आउट हो जाएंगे. जब आप एड करोगे तो यू विल बी लेफ्ट विद ए प्लस सी प्लस ई. उसके बाद जब आप सेकेंड स्टेप में, मतलब नेक्स्ट स्टेप में उन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे, ए सी ई कैंसिल होके यू विल बी लेफ्ट विद बी प्लस बी इक्वल टू जीरो. तो दो इक्वेशंस फ्रॉम फर्स्ट वन फ्रॉम दिस, सेकेंड वन फ्रॉम दिस, दो इक्वेशंस आ जाएंगी. फर्स्ट स्टेप एड बोथ ऑफ दीज टू इक्वेशंस, सेकेंड स्टेप सब्ट्रैक्ट दीज टू इक्वेशंस. सो यू विल गेट योर आंसर. सो दिस यू आर टू कंप्लीट योर सेल्फ. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. सेम इसी तरह से है. तो आई एम जस्ट गिविंग यू द स्टेटमेंट एंड अगेन दैट इज योर प्रैक्टिस क्वेश्चन. यू विल डू इट योर सेल्फ. So the question is, without actual division, prove that x cube minus 6x square plus 11x minus 6. Without actual division, prove that x cube minus 6x square plus 11x minus 6. X cube plus 6x square minus 11x minus 6 plus 11x minus 6 is exactly divisible by x square minus 3x plus 2. So, यहाँ फिर से वही ध्यान रखना है. उसमें तो डायरेक्ट फैक्टर्स बन गए थे ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का. यहाँ पे जिससे डिवाइड हम कर रहे हैं वो मिडल टर्म स्प्लिटिंग से होगी. तो पहले आप मिडल टर्म स्प्लिटिंग लगाएंगे. जी ऑफ एक्स हमें गिवन है एक्स स्क्वायर माइनस थ्री एक्स प्लस टू. सेम हमने फैक्टर्स पहले भी बनाए हुए हैं. वी नीड द सम एज थ्री एंड द प्रोडक्ट एज टू. प्रोडक्ट टू चाहिए तो टू के फैक्टर्स टू एंड वन आ जाएंगे जिनका सम वी नो. जब हम इनको एड करते हैं तो दैट इज थ्री. सो ब्रैकेट आप ओपन करेंगे एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स माइनस एक्स प्लस टू. इन दो को लो, इन दो को लो, कॉमन ले लो. एक्स इंटू एक्स माइनस टू माइनस वन लेके एक्स माइनस टू. सो द फैक्टर्स आर एक्स माइनस टू इंटू एक्स माइनस वन. तो जी ऑफ एक्स आ गया एक्स माइनस टू और एक्स माइनस वन. अब आपको क्योंकि इनको शो करना है दैट दिस इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय या दिस इज अ फैक्टर ऑफ दिस. तो विदाउट एक्चुअल डिविजन आपको शो करना है तो सिंपली यू विल शो दैट इसको पी ऑफ एक्स ले लो. सो सिंपली यू विल शो दैट पी ऑफ टू इज इक्वल टू जीरो एंड पी ऑफ वन इज इक्वल टू जीरो. सो अगेन दिस यू विल डू योर सेल्फ. अब बाकी जो इस तरह के क्वेश्चन बन रहे हैं दैट आई एम नॉट टेकिंग. सो यू विल डू दैट योर सेल्फ. Now we are going for the questions of middle term splitting. So I hope you would have written this statement. So this again you are to complete yourself. Now splitting the middle term, say we are to do the factorization of the given polynomial. So first we are having factorize x square plus 11x plus 30. अब जब इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे तो व्हाट यू आर टू डू, जो आपका x का कोफिशियंट है टेक दैट एज सम एंड जो आपका यहाँ वाला कोफिशियंट है और लास्ट टर्म जो है आपकी इन दोनों का प्रोडक्ट लेना है. अब यहाँ पे मेरे पास x square का कोफिशियंट 1 है. 1 into 30 is 30. So it means I need the product as 30 and sum as 11. So product ke hamesha aapne factors bana lene hai. 2 into 15, then 3 into 5. Ab pairing karke dekhenge. 2 3s are 6,
एंड फाइव, इन दोनों का सम इज 11। एक चीज का आपने ध्यान रखना है, अगर आपका प्रोडक्ट पॉजिटिव आ रहा है इट मींस जो भी आपके नंबर्स हैं उनका आपने सम देखना है। तो सम 6 एंड 5, तो मैंने 11 को, और बाहर यहाँ जो साइन होगा वो आप एज इट इज लेके चलोगे। 11 को मैंने लिख लिया 6 प्लस 5, ये वाला x एज इट इज, 11 को स्प्लिट कर दिया 6 प्लस 5 में, +30। तो आप ये स्टेप स्किप भी कर सकते हो, आप डायरेक्टली इस तरीके से भी ले सकते हो। अब ये दो टर्म्स x इंटू एक्स प्लस सिक्स प्लस फाइव इंटू एक्स प्लस सिक्स, सो दिस इज x प्लस सिक्स, यहाँ से आपका अगेन विल बी कॉमन, सो यू x प्लस सिक्स आपने यहाँ से कॉमन लिया, यू आर लेफ्ट विद x, देन प्लस का साइन था, x प्लस सिक्स आपने यहाँ से कॉमन लिया, वी आर लेफ्ट विद 5। So x plus 6 into x plus 5 are the factors. तो फैक्टराइजेशन जब आपने करनी है, फैक्टराइजेशन में आपने ध्यान रखना है मिडल टर्म अगर स्प्लिट हो रही है, आप मिडल टर्म स्प्लिटिंग के लिए सबसे पहले जाएंगे, अदरवाइज कुछ कॉमन लेके, समटाइम्स 4 टर्म्स होती है कुछ कॉमन लेके वो आपका आ जाता है, तो देन यू विल गो फॉर दैट मेथड। नाउ द नेक्स्ट वन, अगेन हियर वी आर हैविंग s. सो नेक्स्ट वन इज x स्क्वायर माइनस 21x प्लस 108, एक्स स्क्वायर माइनस 21x प्लस 108। अब यहाँ पे नेगेटिव साइन है, सम हमारा नेगेटिव है बट प्रोडक्ट इज अगेन पॉजिटिव, तो सम मुझे चाहिए माइनस 21, प्रोडक्ट मुझे चाहिए, अगेन द फैक्टर इज 1 ओवर हियर, तो 1 इंटू 108 इज 108। अब 108 के आप फैक्टर्स बना लोगे, कॉम्बिनेशन चेक करूं इनका सम जो है दैट इज नॉट 21, तो मैं आगे जाऊंगी फर्दर, 2 एंड 27, 2 टू 4 एंड 27, अगेन डिफरेंस या इनका सम इज नॉट गिविंग मी द, अच्छा एक चीज और आपको मैं बता रही थी कि अगर प्रोडक्ट पॉजिटिव है इट मींस नंबर्स ऐड होंगे, तो हम सिर्फ सम ही चेक करेंगे, डिफरेंस वी नीड नॉट चेक। तो 2 टू 4 एंड 27 अगेन नॉट गिविंग अस द सम एज 21, या मैं अगर 27 इंटू 2 करके साथ में अकेला 2 दूसरा फैक्टर लेती हूँ देन ऑल्सो इट इज नॉट गिविंग, सो 3 9s आर। अब इनको लो, 2 टू 4, 4 3s आर 12, 12 प्लस 9 इज 21, तो मैं आगे फैक्टर्स नहीं बनाऊंगी, आई विल गो फॉर दिस 21 एज 12 प्लस 9 इंटू एक्स प्लस 108। सो ये हो गया हमारा, यहाँ पे भी इक्वल टू के साइन डाल लेना, सो एक्स स्क्वायर माइनस 12x माइनस 9x प्लस 108। अब 2-2 पेयरिंग कर लो, x कॉमन आ जाएगा, x माइनस 12, यहाँ से माइनस 9 कॉमन आ जाएगा, x माइनस 12, ये दोनों अगर आपके सेम आ रहे हैं जो ब्रैकेट्स में वैल्यूज हैं इट मींस योर कैलकुलेशंस आर करेक्ट। तो जो सेम है वो मैंने बाहर ले ली, उसके बाद जो रह गया x रह गया, माइनस 9 रह गया, वो मैंने यहाँ पे लिखा, एंड दीज आर योर फैक्टर्स, x माइनस 12 इंटू एक्स माइनस 9। सो फैक्टराइजेशन के टुडे यू आर हैविंग योर सेकंड पीरियड आल्सो, फिफ्थ पीरियड है जो आपका, तो इन दैट वी विल कंटिन्यू विद द सेम टाइप, और इन दैट पीरियड जितने भी हमारे फैक्टराइजेशन के क्वेश्चंस हैं दैट वी आर टू डू वी विल फिनिश। सो इफ एनी डाउट इज देयर देन यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ एंड आस्क योर डाउट।